My coaches have never taken a single penny from me as a fees. मेरी मम्मी फाइल साइनिंग के लिए आती थी ना रिपोर्ट डे के लिए मैं कहती मम्मी मार्क्स तो देख लो दी तेरे मार्क्स तेरी लाइफ मुझे तेरे मार्क्स से कुछ नहीं करना I'm Himanshu Ashok Malhotra and I welcome you all to Share and Grow Spotlight. Today we unveil the journey of a woman whose grit and determination in life deserves a big salute. She is the epitome of hard work, a popular actress, a national level swimmer and a champion in true sense. Let's welcome Pooja Banerjee. I absolutely have no words to express my love and gratitude to you. Thank you so much. Thank you so much. Actually, I'm really very happy and I have a lot of respect for you that actually you've considered me to come here and share my experiences. Swimming ki shuruaat kahan se? You'll be surprised that why I joined swimming. Like, tell me. I was born during November month, which was like, I was born in Aligarh, UP, and it was really cold out there. I was born with a lot of infection. Because I was born during the curfew time, so you know, my mom couldn't take the proper precautions and the medicines and all that. So I was born with so much of infection and cold that the doctor suggested that I should be away from anything which is remotely cold. Okay. So I was not allowed to have bath, I was not allowed to have rice, potatoes. So my mom was like, my daughter will not survive like this. So she made sure that for 2 years I was kept under the sun. Yeah. My mom said that loha lohe ko kaatta hai. So that's how she put me into swimming. My lips used to turn purple. I used to hate swimming. I used to shiver like, and I was like, no, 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 I'm not swimming. My brothers used to swim, but I was just standing there like this. And my mom used to like, you will swim. And she used to throw me into the pool. So that's how actually I got into swimming. Actually, I had zero interest in swimming. But then one loha lohe ko kaatta hai, yaar, kamal ki baat hai. Ye to matlab, बहुत determination वाली बात नहीं actually now when she is a very determined person she is extreme so does that flow to you as well kind of yeah like lot of people जब मुझे TV पे देखते लोग कहते हैं कि ये तो पूर्णिमा की बेटी नहीं पूर्णिमा ही लगती है so I think even one person भी मैं मम्मी की तरह हो सकती हूँ that will be really nice so it started from there उसके बाद swimming करना अच्छा लगने लग गया only when I started winning Okay. जब तक वो जीत का एक वो एक यू नो एक टच नहीं मिला एक टेस्ट नहीं मिला ना तब तक वो मजा नहीं आया लाइक लिटरली द मेडल विनिंग इज एक्चुअली लाइक दैट स्टैंडिंग ऑन द पोडियम एंड दैट्स व्हेन माय ड्रीम स्टार्टेड दैट वन डे आई विल रिप्रेजेंट माय कंट्री समवेयर फॉर श्योर एंड आई वांट टू हियर द नेशनल एंथम एंड दैट वाज द ओनली गोल इन माय लाइफ एंड दैट्स व्हाई आई डिड स्विम टीम बिकॉज आई टोल्ड यू राइट कुछ सपने ऐसे होते हैं जो आप सबको बताते हो सबसे शेयर करते हो कि मुझे ये करना है मुझे वो करना है लेकिन कुछ कुछ चीज़ आप अपने आप से भी शेयर नहीं करते हो कि डर से कहीं वो हो या नहीं हो क्या पता सो स्विम टीम वॉज वन ऑफ दोज आई वॉन्टेड एवरीबडी टू वॉच मी हाउ आई स्विम हाउ गुड आई एम एट बट आई कुडंट आई डिडंट स्विम फर्दर आफ्टर क्लास 12th एक्चुअली फर्स्ट ईयर के बाद मैंने छोड़ ही दिया पूरी तरह से एंड रीजन बीइंग सी आई मतलब मम्मा कहती थी कि आई एम सपोर्टिव एंड ऑल दैट बट देन शी कांट रियली leave everything and be with me kyunki ek sport india mein as it is bahut difficult hai funds ke issues hote hain and specifically yahan pe jab jo bolte na khelenge kudoge to honge kharab wo wala situation hai padhoge likhoge to banoge nawab mere dada ji kehte the mujhe yaad hai so it's so difficult and but actually I completely disagree with that if you ask me no I same here yeah, completely disagree but then that's what abhi wo sabko manana bas ki hoti nahi hai kyunki aap you know you are hardly 18 aapko pata hi nahi ki life kahan ja rahi hai 14 15 saal ki umar mein sirf papa mummy ne jo kaha wo karna padega like I wanted to cross the english channel I wanted to be the youngest swimmer of our country to do that so when I was in roadies I told ranvijay ki are ranvijay mujhe na ye wala sapna hai mera ye karna hai to ranvijay ne mujhse kaha ki koi baat nahi एक टाइम आएगा व्हेन यू हैव द फंड्स एंड यू कैन अफोर्ड दिस ट्रिप ऑफ योर्स मैं अमृतसर में गुरुद्वारे में बैठी हुई थी एंड आई वाज वाचिंग ऑल दोस लवली गोल्डन फिशेस मैं सोच रही थी कितनी सुंदर है मैं नागपुर से थी मैं उतना ज़्यादा बाहर घूमी नहीं थी तो मैंने सोचा इतनी सुंदर मछलियाँ हैं पर इन्हें देखने के लिए तो लोगों को यहाँ आना पड़ता है यहाँ से बाहर मतलब वो निकल नहीं सकती राइट So I was like, I am that kind of a fish. I need to get out of this, and that's when I left swimming. And I went back home. Mummy ko bola rote rote, mujhe nahi jana pool. Aap mujhe swimming pool nahi leke jaoge. But thankfully, my mom was like, she has never said a no for anything in my life. Nice. उन्होंने मुझसे कहा नहीं जाना. मैंने कब बोला जाना? नहीं जाना मत जा. क्या बात?
फिर पर मुझे अंदर से बुरा लग रहा था, अरे ये फोर्स क्यों कर रही है, अरे लेकिन ये जाने के लिए फोर्स क्यों नहीं कर रही है, शीशा लड़की के नहीं जाना. मैंने कहा अरे यार अब तो ये मना कर दिया, अब क्या करूँ. मैंने कहा अब तो मना कर दिया, अब तो नहीं करूंगी, लेकिन अब करूंगी क्या. फिर मैं डांस सिखाने लग गई. यू आर ऑलवेज अ डांसर, व्हाट, या यू लव डांसिंग? नो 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 नो, आई जस्ट लव डांसिंग. हमेशा से मेरे जैसा यार, एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि मेरे डैड क्या करते थे, मुझे बारातों में नचवा देते थे, उनको बड़ा शौक था. एंड माय फादर वाज जस्ट ऑपोजिट, ही वुड लाइक अरे डांस कर रहे हो, उठा के लेकर आओ, क्यों डांस कर रहे हो, क्यों डांस कर रहे हो, स्विमिंग कर रहे हो, क्यों स्विमिंग कर रहे हो, क्यों स्विमिंग कर रहे हो, सिर्फ पढ़ाई करना है, सिर्फ पढ़ाई करना. और मैंने कभी पढ़ाई नहीं की, मतलब पढ़ाई की ऑब्वियसली, आई हैव डन माय मास्टर्स आल्सो, आई वाज अ वेरी गुड स्टूडेंट इन स्कूल, बट आई नेवर वांटेड टू स्टडी स्टडी. आई न्यू वन थिंग दैट आई एम नॉट मेंट फॉर दैट 9-to-5 जॉब. मैं एक जगह बैठ ही नहीं सकती. Restless soul. I know. I'm like so hyperactive. But you have so much energy, which is so nice. अभी क्या करूँ? अभी मैं सुबह नागपुर में मैं सुबह उठ के पहले स्विमिंग जाती थी, मतलब रेगुलर स्केड्यूल मेरा. उसके बाद मैं अपने स्कूल जाती थी. स्कूल में मैं कंटिन्यूसली दो शॉट तो लेके जाती थी, क्योंकि वो एक पसीने में खेल के गीली हो जाती थी पूरी. Hyperactive child. तो वो निकालनी पड़ती थी और जूते वूते पहन के जाती थी और हाथ में बॉल वगैरह तो पक्का लेके जाऊंगी. तो मैं घुसती थी ऐसे जैसे मैं स्कूल में मैं खेलने आई. मैं प्रिंसिपल को कॉलिंग में पूजा पूजा यस मैम टू मिनट्स. आई वाज दैट काइंड ऑफ अ गर्ल जो कभी मतलब सनस्क्रीन के बारे में सुना नहीं था, जिसे क्रीम्स के बारे में कोई शौक नहीं था, बाल का कहाँ जा रहा है, कटे हुए नहीं, कुछ नहीं आइडिया था. सिर्फ एक ही चीज़ पता था कि इन्जॉय करनी है लाइफ, क्योंकि इसके बाद शायद इन्जॉय करने को ना मिले. थैंकफुली आई वॉज अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट आप जब बड़े हो जाते हैं ना पैसों के चक्कर में, रोजी रोटी के चक्कर में, आई वॉज रियली अवेयर ऑफ. हाउ कम, एट व्हाट एज? बिकॉज़ आई स्टार्टेड अर्निंग व्हेन आई वॉज 14. How? When? Where? That's where I started teaching swimming. Okay, I started teaching dancing. I started teaching dancing and I started taking tuition classes. That was my pocket money. Pocket money, that was my survival actually. Correct. I bought my own laptop, own two-wheeler, everything. That's... Dude, we have a tough woman out here, man. So I've been like that because there was... I couldn't ask my father to do that, कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए. मैंने कहा क्यों अपने मम्मी पापा को परेशान करूँ कि क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए. मैंने आज तक इतने सालों में उनसे एक चीज़ नहीं मांगी है, सिर्फ परमिशंस मांगी है. सीरियसली मेरे पापा का एक सपोर्ट बहुत अच्छा रहा, कभी किसी चीज़ के लिए मना नहीं किया. जबकि उनको पसंद नहीं होता था तब भी. अच्छा. एक से इट्स डिफिकल्ट, हर कोई अलग अलग होता है, सबकी मेंटालिटी अलग होती है किसी का. इसलिए दैट्स व्हाई आई ऑलवेज टेल अ लॉट ऑफ पीपल ऑफ माय एज और वैसे छोटे भी है, क्योंकि पेरेंट्स ने अगर किसी चीज़ के लिए मना किया है तो दुखी नहीं होना चाहिए. यू नो आई थिंक दे गेट अ लॉट ऑफ कहीं ना कहीं ये भी बात सही है, कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें पेरेंट्स आपके हिसाब से कह रहे हैं, आपके भलाई के लिए कह रहे हैं. क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि होता क्या है ना, जिस तरह की सोसाइटी में हम पले बड़े हुए हैं, हम बहुत देखा देखी लोगों की चीज़ करते हैं. अगर हमारा दोस्त से करा तो वी ऑल्सो गो टूवर्ड्स दैट डायरेक्शन, नॉट नोइंग दैट प्रॉब्ली दिस इज नॉट इवन आवर डायरेक्शन. तो पेरेंट्स प्रॉब्ली आई एम श्योर दे आर वाइज इनफ एंड दे हैव सीन द वर्ल्ड एंड दे अंडरस्टैंड दैट प्रॉब्ली दिस इज नॉट द डायरेक्शन दैट द चाइल्ड शुड एक्चुअली गो. इन फैक्ट व्हेन आई बिकेम एन एक्ट्रेस, यू नो माय फादर, जेन्युइनली आई एम सेइंग, माय फादर वाज नेवर ओके विद दैट फैक्ट. ओके. इवन माय ब्रदर्स फॉर दैट मैटर. ओके. नन ऑफ देम वर ओके विद इट. ओके. सो मच दैट आई जस्ट डिडंट नो व्हाट टू डू. आई चेंज्ड माय नंबर बिकॉज़ आई डिडंट वांट टू टॉक टू देम. That was really bad on me. मतलब नहीं करना चाहिए था मुझे ऐसा कि नंबर चेंज कर लिया, बात नहीं करती थी, सिर्फ मम्मी को पता था कि मैं क्या कर रही हूँ, कहाँ है. This was when you were in Bombay. When I shifted to Bombay, first year. कितने टाइम तक चला ये? तीन महीने चला. तीन महीने उनको पता ही नहीं था. मतलब मैं बात करती थी, दूसरे फोन से बात कर लेती थी, लेकिन अपना नंबर नहीं दिया. मतलब एक्चुअली और एक नंबर ले लिया था मैंने, बट फिर मैंने रियलाइज किया मैं कब तक भागूंगी. करेक्ट, एब्सोल्युटली. वी ऑल मेक मिस्टेक्स. सी, पर अगर हमें वो मिस्टेक रियलाइज हो जाती है तो उसके ऊपर हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि हाँ हमसे गलती हुई है. तो फिर मैंने पूछा अपने फैमिली से एक बार, बोल दिया मैंने कहा यार अब तो मुझे यही करना है, अब आप लोग बताओ कि मैं क्या करूँ, भागती रहूँ या आप लोग मुझे करने दोगे शांति से. बोला मैंने, बोला और फिर क्या जवाब आया? तो उन्होंने बोला नहीं नहीं करना है करके. तो मैंने नहीं करना. पर मैंने एक ही चीज़ पूछी उनसे, अगर आपको लगता है कि मैं कुछ गलत कर रही हूँ तो मुझे अभी बताइए, मैं सब कुछ वापस लेकर आऊँगी. लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी बेटी में वो कैपेसिटी है, वो कैपेबिलिटी है कि वो कुछ कर सकती है बिना गलत रास्ते पे जाए, और अगर आपको अपनी बेटी पर इतना भरोसा है तो आप मुझे बस एक बार हाँ बोलिए. लेकिन अगर आप ना बोलेंगे तो मैं वापस आ जाऊँगी. दैट वर्ड्स लाइक दोज वर्ड्स वर लाइक रियली गुड इनफ फॉर माई फादर टू से ओके फाइन, डू इट टिल द टाइम इट मेक्स यू हैप्पी, इट मेक्स यू स्ट्रांग. बट द डे यू स्टार्ट फीलिंग बैड अबाउट इट, द डे यू फील कि नहीं दिस इज़ नॉट मेंट फॉर मी, आप वापस आ जाओ, आपके लिए घर हमेशा खुला है.
आई थिंक बहुत सही तरीके से, बहुत सदैव तरीके से बात की गई. बहुत ज़्यादा आई थिंक बहुत ज़्यादा मैटर करता है. मैं हमेशा कहता हूँ कि आप क्या बोलते हो इम्पोर्टेंट नहीं है, आप कैसे बोलते हो बहुत इम्पोर्टेंट है. सो इट विल ऑलवेज मेक अ डिफरेंस. बट वही आप काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं मैम हमें हमारे पेरेंट्स डांस नहीं करने देते, एक्टिंग नहीं करने दे रहे, मॉडलिंग नहीं करने दे रहे. मैंने कहा लेकिन शायद आपने अच्छे से पूछा ही नहीं होगा. मैंने भी अच्छी तरह से पहले नहीं पूछा. पूछा क्या, पहले बताया ही नहीं. बताया नहीं, पहले तो एस्केपिज्म में था ना, भाग रहे थे. भाग रही थी. उसके बाद मैंने कहा कब तक भागूंगी यार, पेरेंट्स हैं. पेरेंट्स हैं, राइट. नहीं भाग सकती, फैमिली है मेरी, करना पड़ेगा. तो फिर मैंने अगर सर झुकाना है तो झुकाओ, लेकिन उसमें शर्म की कोई बात नहीं है. पेरेंट्स के सामने सर झुकाने में क्या बुराई है? वही नहीं, मतलब उन्होंने कभी किसी चीज के लिए मना नहीं किया. तो शायद तभी वो मुझ में वो कॉन्फिडेंस था कि वो लोग ने आज तक कभी किसी चीज के लिए मना नहीं किया. तो फिर इस चीज के लिए भी मना नहीं करेंगे. लेकिन मना कर रहे थे तो फिर मैंने भी बोल दिया कि अगर आपको मना करना है, क्योंकि आज तक अगर आपने कुछ मना किया है तो मैंने वो किया भी नहीं. करेक्ट. आप अगर आप करोगे तो मैं ये चीज भी नहीं करूंगी. नहीं करूंगी. मैं नागपुर एक छोटी सी शहर है, यू नो छोटे शहर में क्या होता है, आप सिर्फ एक जगह जाते हो पॉइंट ए टू बी, वहीं से घर आते हो. आप फोन नहीं होते तभी, किसी पास सेल फोन नहीं होते थे. मैं उस टाइम पे रात को 11-12 बजे घर वापस आती थी. घर वाले एक्सेप्ट करते थे इस बात को? मेरा भाई बिल्कुल भी ओके नहीं था. अच्छा ओके. बड़ा भाई, ये क्या, बड़ा भाई ये क्या है, हो रहा है. बड़े भाइयों का हमेशा से ऐसे होता है, अरे भाई प्रोटेक्टिव अबाउट योर सिस्टर. देन बट मेरी मम्मी अगेन, सी आई डोंट आस्क यू वेयर यू गो, सो डोंट ट्राई टू बिकम हर फादर. शी हैज अ फादर. इफ हर फादर इज नॉट आस्किंग, डोंट आस्क. व्हाट एन एडोरेबल पेरेंट्स यार. लाइक लॉट ऑफ पीपल टेल मी, मतलब मेरे स्कूल में ना मेरी मम्मी फाइल साइनिंग के लिए आती थी ना, रिपोर्ट डे के लिए. मैं कहती मम्मी मार्क्स तो देख लो. दी तेरे मार्क्स तेरी लाइफ, मुझे तेरे मार्क्स से कुछ नहीं करना. चश्मा लेने लेकर आती थी, मम्मी को चश्मे के बिना दिखता भी नहीं था. तो मैं मम्मी का उंगली लेकर, मम्मी यहाँ साइन करना है. और मेरे क्लासमेट्स ऐसे रहते थे, यार हमारा भी साइन करके जाए. और वहाँ पे बाजू वाले बेंचेस में सारे पेरेंट्स, इसमें इतने क्यों कटे, इसमें इतने मार्क्स क्यों कम आए, ऐसा क्यों लिखा, वैसा क्यों लिखा. मेरी मम्मी वहाँ पे हाँ ठीक है साइन करके चली जाती थी. क्योंकि जितना डांटेगी, अगेन पेरेंट्स के लिए भी इट्स यू नो वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर वो डांटते रहेंगे ना, बच्चे और एंटी होते जाएंगे और कुछ नहीं होता, रिबेल हो जाते हैं. और फिर अल्टीमेटली क्या होता है ना, देयर एंग्स्ट बढ़ जाता है. दे आर वेरी एंग्री विद देयर ओन पेरेंट्स. एग्जैक्टली यस. व्हिच इज नॉट एंड देन दैट एंग्स्ट एक्चुअली ट्रबल्स इन योर लाइफ ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ओहो बिग टाइम. इट डज, इट स्टेज विद यू. और हम चाहे 60 इयर्स के हो जाए, 50 इयर्स के हो जाए, लेकिन हमारी वो जो बचपन की जो यादें रहती है ना, वो इतनी हमेशा ताजा रहने वाली. यू कांट फॉरगेट योर चाइल्डहुड. आई थिंक दैट्स इन द वेरी डीपेस्ट कोर ऑफ योर हार्ट. इट मेक्स यू समबडी. यस एग्जैक्टली. जब मैं छोटी थी तब मैंने ये नहीं सोचा था कि मैं सिर्फ स्विमिंग करूंगी. मैं कभी डांस भी करती थी, पढ़ाई भी करती थी. आई वाज अ वेरी गुड स्टूडेंट एंड आई रियली वांटेड टू बिकम अ वेरी गुड ऑफिसर सो दैट आई कैन मेक अ डिफरेंस इन दिस सोसाइटी एंड आई वांटेड टू. बट आई एम एन एक्ट्रेस एंड आई थिंक आई स्टिल एम मेकिंग अ डिफरेंस इन दिस सोसाइटी. एग्जैक्टली. यू नो व्हाट इज द ह्यूमन बीइंग्स बिगेस्ट डिजायर? या despite of all the wealth amassment, ye lena hai, gaadiyan hai, gadgets hai, bade ghar hai, human beings biggest desire in life is to make a difference in someone's life. Yeah. I'll say something today. My coaches have never taken a single penny from me as a fees till date. That's amazing, man. Wow. They knew, aaj tak. Yeah, they knew that I couldn't afford, my parents couldn't afford, so they, what they used to do is they used to pick me up from my house, drop me back to my place. They have never charged a single penny. Hats off to your coaches. I like Hats seriously off. I'm like this to, for them. आज के डेट में, आज के जमाने में बिना पैसे के कोई नहीं करता. पॉसिबल नहीं. In fact, they knew that because my parents couldn't afford everything. हम लोग को डाइट का फूड लगता है, राइट? एंड आई वाज अ गर्ल, आई हैड टू ब्रदर्स, तो अनाज कितना लगेगा सोचो. एवरी मंथ दे यूज्ड टू गिव मी फूड. Unbelievable, yeah. These coaches, your parents, I think immense support for everyone. No, everything, even my principal. Wow. She like I started on a scholarship because I was a very good student in school. I wanted to leave school. I was like mere bhai hai, do bhai hai, and my parents can't afford. What to do Imagine a class 10 student goes to the principal's office and tells her that ma'am, I cannot continue the school because I think it'll be wrong on my parents because they can't afford, and correct, my school was the best school. So she said, you go back to your class, I'll take care of it. And till date I don't know who paid the fees. How did it happen? I just don't know, because we used to get notice whoever hasn't paid, and I got to know that somebody has paid my fees. Wow. And I still don't know.
I have been going back to school. God sends people as miracle. Like seriously. And they just come and help you out. Zero clue. I went to school again and again after, even after becoming an actress, asking, ma'am, I need to repay. I know. It's like, no. It's done. You shouldn't know that. That's and amazing. I still don't know. That's amazing. Imagine. I still don't know who has done that. Tell me now, since now you're married. How has marriage been? Thankfully, they understood my profession and everything. They are so supportive about it. Matlab, everybody was like, beta wahan hai, beti yahan hai, bahu wahan hai. He stays in Delhi. He stays in Bangalore. He stays in Bangalore? Yeah. So He's an Olympic swimmer. So, jo mera sapna tha, wo how nice is that? I always felt ki jo sapna maine pura nahi kiya, wo kar raha hai. Kya baat hai, aap apne sapne अपने पार्टनर को ढूंढते हो बिल्कुल और एक्चुअली दैट्स हाउ इट इज दैट्स हाउ यू सर्च अ पार्टनर यू नो जो आप बनना चाहते हो ना आप उसी को किसी और में ढूंढते हो बट एक्चुअली दिस इज ट्रू बिकॉज़ अमृता सीज अ पार्ट ऑफ हर इन मी एंड आई सी अ पार्ट ऑफ मी माय सक्सेस इन हर सो नाउ दिस इज अ स्मॉल थिंग दैट वी विल डू हियर यू क्लोज योर आईज एंड आई जस्ट वांट टू बी क्वाइट आई विल आस्क यू समथिंग एंड व्हाटएवर फ्लैश कम्स टू योर माइंड व्हाटएवर कम्स टू योर माइंड द फर्स्ट थिंग यू जस्ट ब्लर्ट इट आउट What kind of a legacy you want to leave? People should smile at my funeral. But I don't know why I'm crying. I just mentioned that people should smile at the funeral and I'm like, oh, okay. Give me 5 hashtags about you. Hashtag crazy, what? Hashtag mad, hashtag honest, hashtag okay. frank, and hashtag happy-go-lucky. आजकल सोशल मीडिया इतना ज़्यादा है कि हम सब लेफ्ट आउट हो जाते हैं इतना सब कुछ होने के बावजूद वी फील लेफ्ट आउट राइट वी ऑल टॉक अबाउट कि शेयर करना चाहिए ये करना चाहिए बट नोबडी टेक्स एन इनिशिएटिव सो आई वांट टू नो दैट हाउ डिड यू मैनेज टू टेक दिस इनिशिएटिव बिकॉज इट्स रियली नाइस थैंक यू सो मच इफ यू आस्क मी ना दिस इज माई लाइफ इफ यू आस्क मी इट्स एज डीप एज आई कैन से एक रात में मुझे ये बात समझ में आ गई थी कि दिस विल बी माई पर्पस ऑफ लाइफ दिस इज वाई आई एम एक्चुअली मेंट बॉर्न एंड ब्रेड टू डू Because and destined to do that because something happened in one night and all of a sudden I thought that I need to go out I need to meet people because Amu used to keep telling me कि जो तुम हो ना I think तुम्हें बाहर निकलना चाहिए तुम्हें जाना चाहिए मिलना चाहिए बात करनी चाहिए because there's something that you have which has the capacity probably to touch people to understand them to learn from them to share the experiences और मैं हमेशा से चाह रहा था because I just wanted to express myself because होता क्या मैं बहुत इंट्रोवर्ट किड था यार तो मुझे लगता है बहुत सारी चीज़ें जैसे जैसे लाइफ बढ़ती गई बहुत सारे ऑब्जर्वेशन आते गए बहुत सारी लोगों से मुलाकात होती रही बट वो अंदर ही रह गया तो मुझे लगा था कि यार एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ से मैं उन सब चीज़ों को बाहर निकाल सकूँ जहाँ से लोगों से मिल सकूँ उनसे बात कर सकूँ अमो कीप्स टेलिंग मी कि नो यार यू आर अ स्टूडेंट ऑफ लाइफ एंड दिस इज द ओनली वे आई कुड आई मीन नाउ आई एम कनेक्टिंग विद यू यू नो इट्स सच अ ब्यूटीफुल फीलिंग बिकॉज इतनी सारी बातें हम वैसे बहुत मिलते हैं हम मिलते हैं बातें करते हैं पार्टी करते हैं बीसल खेलते हैं बट आई थिंक जो बातें मुझे लगता है कि आज यहाँ पे हुई हैं वो इतनी डेप्थ की बातें कभी होती नहीं है तो मैं चाह रहा था कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाए शेयर एंड ग्रो का जहाँ पे हम बात कर सकें समझ सकें लर्न कर सकें अनलर्न कर सकें दैट्स रियली अ ग्रेट इनिशिएटिव बाय यू मतलब कोई नहीं करता मैंने इतने लोग दैट्स व्हाई आई कॉल यू कैप्टन व्हाई डू यू कॉल मी कैप्टन ऑल द टाइम बिकॉज यू आर सो गुड यू आर सो लाइक यू टॉक सो वेल यू एक्चुअली टेक कमांड ओवर एवरीथिंग दैट यू डू इन लाइफ एंड दैट्स सो रियली लाइक दैट्स अमेजिंग दैट्स रियली कमेंडेबल लाइक आई हैव नेवर सीन सच अ पर्सन हु हैंडल्स एवरीथिंग सो नाइसली सो स्मूथली And with a poise and calmness on his face. And I call you champ. champion, literally a champion in every sense, for sure. Apart from that fact, I also wanted to know that, of course, you started the initiative, but then where do you look at Share and Go initiative after 5 years or 10 years or? सिर्फ vision है हमारा एक vision ये है कि we want to reach out to people as many people as possible. One more question. Yes. Will you make me a part of it? You are a part of it. No, like properly. Yes, of course. Why not? I mean, you don't even have to say you are a part of it. You are a part of this beautiful journey that we are going together. So, thank you so much. Are. Lots and lots of love to you. We have something beautiful for you. Oh my. Go ahead. How is that? Oh my God! This is so cute. This is so. You love it? Yeah! Oh, nice. Thank you so much. That's me. Rolling. Action. Do subscribe to stay tuned. Click on the bell above for more notifications. To share more. The more we share. One more. One more. The more we share, the more we grow. Sorry. Action. One second. Yeah, sorry. Ready. Okay. Action.
1 second. No problem. Okay. Sorry. Ready. Action. To subscribe. To stay tuned. sorry. Yeah. Okay. Ready. Action. To subscribe. Stay tuned. Do subscribe. Stay tuned. I'm waiting. Do subscribe. Do subscribe. Stay tuned. No problem. Yeah. Okay. Action. Do subscribe to stay tuned. Click on the bell for notifications. The more we share, the more we grow. Thank you. Aur camera band ho gaya. Camera band ho gaya? Rolling. Okay, no problem. Main kya bol rahi hu? Ha. Phir se band ho gaya, mummy. Main nahi bolungi isme. Main nahi bolungi isme. I said battery show. No problem. Sorry yaar.